अस्सलाम वालेकुम, मैं चांद वेलकम करता हूं इलेक्ट्रिकल फंक्शंस यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, अगर आउटडोर यूनिट ट्रिप कर रहा हो तो क्या क्या फॉल्ट्स होते हैं और आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा कि हमें फॉल्ट क्या मिला है। फ्रेंड्स, आउटडोर अगर ट्रिपिंग कर रहा हो मतलब कंप्रेसर उसका ट्रिप हो रहा हो, बार बार वोल्टेज वहां पर आ रहे हैं, इंडोर यूनिट की तरफ से कोई प्रॉब्लम नहीं है, वोल्टेज आउटडोर में मिल रहे हैं, लेकिन आउटडोर यूनिट का फैन भी चलता रहता है, कंप्रेसर ट्रिप कर जाता है कुछ ही देर में, तो क्या फॉल्ट होता है। मोस्टली तो गैस ओवर होने की वजह से भी हो जाता है, करंट हाई या बहुत लो आ रहा हो उसकी वजह से भी हो जाता है, और अगर कोई आउटडोर यूनिट में कॉमन रनिंग स्टार्टिंग वायर लूज हो उस वजह से भी हो जाता है। आउटडोर यूनिट का जो कंडेंसर है वो बहुत ज़्यादा डस्टी हो, गंदा हो, उसकी वजह से भी हो जाता है। हाँ, आउटडोर यूनिट की फैन स्पीड स्लो है तब भी ये प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है कि आउटडोर यूनिट का कंप्रेसर हीटअप होकर ट्रिप हो जाता है। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि हम कैपेसिटर वीक होने की वजह से हमारा आउटडोर यूनिट जो है वो कंप्रेसर ट्रिप हुआ। अभी अगर आपके पास मीटर अच्छे वाला हो तो आप वहीं पर ही अपना फॉल्ट सोल्व कर सकते हैं, मीटर को ऑन करके कैपेसिटर की वैल्यू चेक करके। कैपेसिटर बहुत ही ज़्यादा अगर वीक हो जाए तो आउटडोर यूनिट फौरी से ओवरहीट होकर बंद हो जाएगा। ऐसा ही हमें फॉल्ट देखने को मिला है। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने अपने मीटर को ऑन कर रखा है। तो अभी अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो इलेक्ट्रिकल फंक्शंस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा ताकि आगे भी आपको ऐसी ही एयर कंडीशनर से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहे। चलिए यहाँ पर फ्रेंड्स मेरे पास दो कैपेसिटर है, इसको साइड पर कर लेते हैं। ये कैपेसिटर है जो कि वीक हो चुका है। इसके ऊपर हम रीडिंग सबसे पहले देखेंगे कि ये कितने यूएफ का है। ओके, यहाँ पर फ्रेंड्स आप देखेंगे 50 यूएफ का ये कैपेसिटर है। ठीक है, इसमें 5% जो है वो प्लस माइनस है, तो मतलब 5% प्लस या माइनस हो तो ये काम कर सकता है। हमने अपने मीटर को रखा हुआ है नैनो फैराड, यानी कि यहाँ पर जो है हमें रीडिंग बताएगा। यहाँ पर ऑप्शंस है, यहाँ पर मीटर पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कितनी सारी ऑप्शंस है, 4 ऑप्शंस यहाँ पर मौजूद है जहाँ पर हमने इसको सेट कर रखा है, जिसमें हमें कंटिन्यूटी, रजिस्टर और यहाँ पर जो है डायोड और फिर ये वाला सिंबल जो है ये कैपेसिटर का है। तो हमने इस सिंबल पर रखा हुआ है। कैपेसिटर पर हम इस सिलेक्टर मोड से हम इसको चेंज कर सकते हैं। मैं करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंटिन्यूटी मोड आ गया, फिर प्रेस किया, फिर ये किलो हम यहाँ पर रेजिस्टेंस वगैरह बताएगा। मैं लाइट इसकी ऑन कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पर फिर आ गया हमारे पास डायोड का सिंबल ऊपर वाला। अब हम यहाँ पर करेंगे तो ये हमारे पास एनएफ ऑटो, यहाँ पर जो है यूएफ में होगा, माइक्रोफैराड में, नैनो फैराड में होगा, तो आपको ऑटो में ही बता देगा। यहाँ पर अब मैं एक प्रोब यहाँ पर रखूँगा, इसमें आपको नेगेटिव पॉजिटिव की कोई परेशानी नहीं। अब एक जो है मैं यहाँ पर रखूँगा। अभी आप देखेंगे तो ये 0.99 मतलब 0.99 एनएफ नैनो फैराड, तो मतलब कि ये एक माइक्रोफैराड भी हमें नहीं बता रहा। ठीक है, इसकी प्रोब को आपने अच्छे से लगाना है, लूज ना हो, और लगाकर कुछ सेकंड वेट भी लाजमी किया करें ताकि रीडिंग जो है वो कई बार एडजस्ट नहीं हो पाती। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से लगा लिया 0.99। ओके, यहाँ पर जो है इसमें यानी कि यूएफ में बिल्कुल भी रीडिंग नहीं आ रही। हाँ, 50 यूएफ है, अगर आपको 20 यूएफ मिले, 30 यूएफ मिले, 25 यूएफ मिले, 35 यूएफ मिले तब भी ये वीक है। मैक्सिमम ये 50 यूएफ का खुद है, तो हमें वैल्यू इसकी शो करनी, हमें वैल्यू इसकी चाहिए मैक्सिमम 50 यूएफ हो, 50 से थोड़ी सी अप हो जाए, या फिर 5% तक डाउन हो जाए, मतलब 48, 46 से ऊपर ही हो, 45 से ऊपर 50 तक ही हो। तो लेकिन ये तो बिल्कुल भी नहीं बता रहा है, तो इसका मतलब ये डेड हो चुका है, जिसकी वजह से कंप्रेसर जो है वो फौरी से हीटअप होकर ऑफ हो जाता है, ट्रिप हो जाता है। तो चलिए मैं अब आपको सही वाला कैपेसिटर चेक करना भी दिखा देता हूँ ताकि आपको क्लियर हो जाए। ठीक है, यहाँ पर जो है अब हमारे पास ये है एक, इसकी भी हम वैल्यू को सबसे पहले जान लेते हैं। पैनासोनिक का कैपेसिटर है, यहाँ पर ये 50 यूएफ का है ये भी। ठीक है फ्रेंड्स, 5 प्लस और 5 माइनस जो है इसमें भी परसेंटेज मौजूद है। चलिए इसको भी टेस्ट कर लेते हैं। हमारा मीटर वहीं पर सिलेक्ट है, मैं लाइट इसकी ऑन कर लेता हूँ। ठीक है, अभी फिर इसकी मैं एक प्रोब यहाँ पर रखूँगा, एक प्रोब मैं इसके साथ टच करूँगा और अच्छे से लूज ना हो। ठीक है, मैं कुछ देर वेट कर लेता हूँ। ओके, यहाँ पर आप देखेंगे रीडिंग जो है इसकी बनी 449.8 यूएफ। ठीक है, यानी कि एक कम है, एक से भी 2 पॉइंट छोटे वाले 2 पॉइंट, इस पॉइंट के आगे वो कम है, मतलब ये हमारा 50 यूएफ ऊपर आप देख सकते हैं 50 यूएफ माइक्रोफैराड, यानी कि ये हमें बिल्कुल परफेक्ट रीडिंग बता रहा है। तो इस तरह से आप कैपेसिटर भी टेस्ट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं है तो इलेक्ट्रिकल फंक्शंस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलता हूँ अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।